ये हमारा बर्मा कमानी है। पहले ज़माने में यही चलता था, अब हमको इसका फल्ला बदलना। अभी सुबह हम जैसे आए औजार निकालने लगे, फट से ये तो फिर होने लग गई। काफ़ी खून बहा, तो ये हम लोग चूना लगा लेते हैं, चूने सब ठीक हो जाता है। भाई थोड़ी बहुत तो चोट खाना चाहिए ना, तो हम इसका पाना बदलेंगे। पहले यही चलता था उस ज़माने में। ये हमने खोला, जो पहले हमने बड़ा सुराख किया, अब हम महीन करेंगे। पहले ज़माने में मशीनें नहीं थी, छेद देते हैं ये। अब हम इसको अब ये महीन करेंगे ताकि स्क्रू आराम से कट जाए। अभी इसका सिंहासन हम बनाएंगे।